अरे यार, तू इतनी आहें क्यों भर रहा है? रोज रोज ये बिस्वाद खाना, बिल्कुल बिना तेल घी के, खाते खाते लगता है बोर होने से हाई पित्ता की पथरी बन जाएगी। बाकी सारे अंग तो जान निकाल कर काम कर रहे हैं और तुम्हारा मजे में चल रहा है। थोड़ा बहुत शुक्रगुजार तो होना ही चाहिए। पर मेरा तो पूरा काम ही तुम्हारे लिए चर्बी तोड़ना है। अब तो खुद ही समझ नहीं आ रहा कि मैं काम की हूँ भी या नहीं। चलो मजे मजे में कुछ और पित्त पत्थर ही बना लूँ। भाई अब नाटक बंद कर, हमें काम करना है। अरे अचानक इतना तेलिया खाना क्यों? चलो अब दिखाती हूँ कि मैं क्या कर सकती हूँ। डॉग, मेरे मुंह में इतना कड़वा कड़वा स्वाद क्यों आ रहा है? तुमने अचानक बहुत ज्यादा तैलीय खाना खा लिया है, जिसकी वजह से पित्त ज्यादा बनने लगा और रिफ्लक्स हो गया। कुछ ही दिनों में ठीक हो